सर्दियाँ शुरू होते ही हम लोगों को खाँसी जुकाम सबसे पहले लग जाता है और सारी बीमारियाँ तो बाद में। सबसे ज़्यादा अगर लोग परेशान होते हैं तो सर्दी जुकाम से। तो क्यों ना आज मैं एक ऐसा उपाय आपके साथ शेयर करूं कि सर्दी जुकाम आने से पहले ही अगर आप ये उपाय कर लेते हैं तो आपको सर्दी जुकाम लगेगा ही नहीं। यहाँ तक कि ये जो उपाय मैं बताने वाली हूँ, इसे बच्चे भी बहुत ही मज़े से लेते हैं, मज़े से इसका सेवन करते हैं। तो आइए देख लेते हैं इस मज़ेदार रेमेडी को मैंने कैसे बनाया है। तो यहाँ पे आज मैं आपके साथ ऐसी गोलियाँ शेयर करने वाली हूँ, जो कि सर्दी जुकाम के लिए तो लाभदायक है ही, साथ में टेस्टी हाय बहुत ज़्यादा एवरीवन, है। मैं गीता वर्मा गीता की न्यू रेसिपीज हिंदी में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। और आज मैं फिर से एक बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग वीडियो लेकर आई हूँ। अगर आज का ये वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करना, कमेंट करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। साथ ही अगर चैनल पर पहली बार आए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा और साथ में एक बेल आइकन होगा, उसे प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो यहाँ पे गैस पे मैंने एक पैन रख लिया है जिसके अंदर मैं गुड़ डालने वाली हूँ। अब गुड़ आप जानते हैं कि कितना फ़ायदेमंद होता है सर्दी के लिए, बहुत ज़्यादा गर्म होता है, साथ ही आपकी खाँसी जुकाम से भी आपको निजात दिलाता है। आयरन की कमी को दूर करता है, डाइजेशन में मदद करता है, बहुत सारे गुण हैं। किसी भी तरीके से खाइए, गुड़ ज़रूर आपको अपनी डाइट में शामिल करना चाहिए। यहाँ तक कि डायबिटीज़ वाले लोग भी गुड़ का सेवन कर सकते हैं। अगर वो ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं खा सकते, पर थोड़ी क्वांटिटी में वो ज़रूर खा सकते हैं। तो यहाँ पे 50 ग्राम गुड़ मैंने तोड़ के डाल दिया था, साथ ही मैंने 1 चम्मच देसी घी डाला है। अब 1 चम्मच देसी घी मैंने इसलिए डाला है क्योंकि कई बार क्या होता है, खाँसते-खाँसते गला छिल जाता है आपका, एकदम वहाँ पे खराश शुरू हो जाती है, ऐसा लगता है गला छिल गया है। तो जब हम घी डालेंगे ना तो वहाँ पे चिकनाहट बनी रहेगी। इससे क्या होगा, वहाँ पे बैक्टीरियल इन्फेक्शन भी आपका कम होगा, साथ ही आपको रिलीफ मिलेगा। जो खराश शुरू हो जाती है ना, उससे आराम मिलेगा। तो ये भी बहुत ही अच्छा तरीका है। और कई बार तो सूखी खाँसी हो जाती है, उससे तो बहुत ही ज़्यादा गले में दर्द हो जाता है। तो ये जो गोलियाँ आज हम बनाने वाले हैं, ये आपको सूखी खाँसी से भी निजात दिलाएँगी। तो इसे हम बिल्कुल लो फ्लेम पे इस तरह से धीमे-धीमे पकने देंगे, क्योंकि इसके अंदर हमें कोई भी पानी वग़ैरह ऐड नहीं करना है, सिर्फ़ इस तरीके से ही इसे पकाना है। तो इसे पकने देते हैं धीमी-धीमी आँच पे। यहाँ पे देखिए गुड़ जो है वो मेल्ट होना शुरू हो गया है और गुड़ के फ़ायदे ऑलरेडी मैंने आपको बता दिए कितना अच्छा होता है, और बच्चे तो जल्दी खाते नहीं हैं गुड़ वग़ैरह। तो आज जो मैं गोलियाँ आपके साथ शेयर कर रही हूँ, इसका टेस्ट इतना लाजवाब होगा ना, तो बच्चों को जब आप ये गोलियाँ देंगे ना, तो एक देंगे वो और भी ज़्यादा माँग-माँग कर इसे खाने वाले हैं, क्योंकि इसमें मैं ऐसा फ्लेवर देने वाली हूँ। टेस्ट के साथ-साथ ये हेल्दी भी होंगे, साथ ही इनकी खाँसी जुकाम से भी उनको निजात दिलाएँगे। उन्हें पता भी नहीं चलेगा कब उन्होंने स्वाद-स्वाद में ये गोलियाँ खा ली और अपनी खाँसी जुकाम को दूर भगा दिया। बहुत ही कारगर उपाय है, एक बार ज़रूर ट्राई करिएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं गुड़ को मैं धीमी-धीमी आँच पे पका रही हूँ, और इसे हमें, क्योंकि हमें गोलियाँ बनानी है तो इसे हमें गाढ़ा करना है। इसके अंदर मैं कुछ चीज़ें ऐड करूँगी जो कि हमारी खाँसी जुकाम के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पे मैं 1 चम्मच इसमें डाल रही हूँ सूखी हुई अदरक का पाउडर, जिसे सौंठ बोला जाता है। और सौंठ आप जानते हैं खाँसी के लिए, गले के लिए कितनी अच्छी होती है। साथ ही अगर जोड़ों का दर्द रहता है ना, तो भी ये गोलियाँ आपके लिए बहुत अच्छी हैं। सर्दियों में अक्सर बुढ़ापे में लोगों को जोड़ों का दर्द रहता है, कमर दर्द रहता है, उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। अब इसमें मैंने भुना हुआ जीरा पाउडर डाला है, हाफ टी स्पून। और जो जीरा होता है वो भी खाँसी जुकाम के लिए बहुत अच्छा होता है, साथ ही डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है। तो ये जो गोलियाँ हैं ये आपको खाँसी जुकाम से तो फ़ायदा दिलाएँगी ही, साथ ही आपको डाइजेशन में भी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाली हैं।
अब मैं इसमें डाल रही हूँ हाफ टी स्पून काला नमक। आप इसकी जगह सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब जो नमक होता है ना, वो आपको खांसी से बहुत जल्दी राहत दिलाता है। और इसे मिक्स करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा मेरा कैमरा बंद हो गया था, तो आपको गैस को बंद कर देना है, क्योंकि ये फिर नहीं तो जल जाएगा। तो मैंने गैस को बंद कर दिया था और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये इस तरह से गाढ़ा हो जाएगा नमक डालने के बाद। अब मैं इसमें काली मिर्च का पाउडर डाल रही हूँ हाफ टी स्पून, और ये फ्रेश काली मिर्च का पाउडर है। मैंने काली मिर्च को आ, कूट लिया है बारीक बारीक। आप चाहे तो बारीक पाउडर बना सकते हैं। और काली मिर्च आप जानते हैं जड़ से खांसी को दूर करता है। कितनी भी पुरानी खांसी हो आपकी, जब सारी आप इसे खांसी शामिल दूर हो करेंगे जाएगी जब आप अपनी डाइट में किसी न किसी रूप में, कुछ लोग चाय के साथ लेते हैं, किसी कुछ लोग काढ़ा बना के लेते हैं, तो कोई भी तरीका आप इस्तेमाल करिए, पर काली मिर्च से आपको खांसी जुकाम से हमेशा के लिए छुटकारा मिल जाता है, इसलिए ज़रूर शामिल करें। यहाँ पे मैंने 1 टीस्पून डाला है नींबू का रस। और नींबू का रस जो होता है वो खांसी को बहुत जल्दी ख़त्म करने में मदद करता है, साथ ही इन गोलियों का टेस्ट भी बढ़ाएगा। खट्टा, मीठा, नमकीन, मिर्ची, हर चारों फ्लेवर इस गोली में आने वाले हैं, जिससे कि ये बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। बच्चों क्या, बड़ों को भी बहुत पसंद आएगी। साथ ही जितनी भी चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं, वो आपके खाँसी-जुकाम को ना जड़ से ख़त्म कर देगी, अंदर से आपको रिलीफ़ देगी। बहुत ही बढ़िया कारगर नुस्ख़ा है और कोई ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत जल्दी तैयार हो जाती है। साथ ही आप इसे बना के स्टोर करके रख सकते हैं। रोज़-रोज़ बनाने का झंझट नहीं है। एक बार बना लीजिए, जब भी आपको थोड़ी-सी खाँसी या जुकाम फ़ील हो, आप बस इस गोली को चूस लीजिए। और जितनी देर तक चूसेंगे ना, उतना ज़्यादा अच्छा रहेगा, उतना आपका गला साफ़ होगा, उतना आपका बलगम साफ़ होगा और उतनी जल्दी आपका जुकाम, खाँसी ठीक होगा। तो यहाँ पे मैंने मिक्सचर को निकाल लिया है और इसे जैसे ही ये गुनगुना रहे तभी आपको इसकी गोलियाँ बना लेनी है, जितने बड़े साइज़ की आप लेना चाहते हैं। जैसे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो थोड़ी छोटी बना सकते हैं, अपने लिए बना रहे हैं तो थोड़ी बड़ी बना लीजिएगा। तो इस तरह से बहुत ही आसानी से इसकी गोलियाँ बन जाती हैं। तो ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना, जैसे गुनगुना रहे हल्का-सा, तभी आपको इस तरह से इसकी गोलियाँ बना लेनी है और बहुत ही आसानी से गोलियाँ बन जाती हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ना ये हाथ में चिपकता है। तो बहुत ही आसानी से ये देखिए गोलियाँ बन रही हैं। तो ज़्यादा ठंडा मत होने दीजिएगा, कई बार गुड़ सेट हो जाता है तो फिर आपको दिक्कत हो सकती है। तो जब ये हल्का-सा गुनगुना रहे तभी इस तरह से छोटी-छोटी गोलियाँ बना लीजिए। सेम इसी तरह की गोलियाँ अगर आप मार्केट में लेने जाते हैं तो बहुत महँगी मिलती हैं, तो क्यों ना आप इस तरीके से घर में इसे बना के स्टोर करके रख लीजिए और जब भी आपको इस तरह की प्रॉब्लम हो, आप ये गोली खाइए और आप अपनी बीमारी को दूर भगा सकते हैं। तो अब मैं इसे पाउडर शुगर से कोट करने वाली हूँ, जिससे क्या होगा, क्योंकि गुड़ जो होता है थोड़ा चिपचिपा होता है। अगर इसे हम इस तरह से स्टोर करेंगे तो ये आपस में चिपक जाएँगी गोलियाँ। तो हम क्या करेंगे, पाउडर शुगर में यहाँ पे मैंने बूरा लिया है, बूरे से इस तरह से कोट कर देंगे। जिससे क्या होगा, बच्चों को पता ही नहीं चलेगा ये कौन-सी गोलियाँ हैं। इस तरह की मार्केट में बहुत सारी गोलियाँ मिलती हैं, तो उन्हें लगेगा शायद ये मार्केट की गोलियाँ हैं और बहुत ही आसानी से खा लेंगे और जब खाएँगे तो उनको बहुत ही टेस्टी लगने वाली है, टेस्ट में भी बहुत लाजवाब है। तो इस तरीके से जब हम काढ़ा वगैरह बच्चों को देते हैं तो वो नहीं पीते हैं। अगर इस तरह से गोली बना के देंगे ना तो वो आसानी से खा भी लेंगे और उनको पता भी नहीं चलेगा कब उन्होंने ये गोली खा ली और कब उनका खाँसी जुकाम छूमंतर हो गया। तो एक बार इस तरीके से इस रेमेडी को ट्राई करके देखिएगा, आप भी करिए, बच्चों को भी करके देखिए। कितना फ़र्क पड़ा ये भी लिख के बताइएगा और इस तरह की और भी होम रेमेडीज़ आप चाहते हैं कि मैं लेकर आऊँ अपने चैनल पे, तो चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो फिर मिलती हूँ इस तरह की और भी नई-नई वीडियो के साथ। टिल देन गुड बाय।